एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो फ्रेंड्स, फाइनली आज मेरा माइक आ चुका है। मैं आपको माइक अपना दिखाता। तो गाइस, आप देख सकते हैं ये है बोया M1। तो फ्रेंड्स, इसका चलिए फटाफट अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं क्या क्या इसमें आया है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसको काट रहा है अभी। निकल गई इधर से निकल। और ये कुछ कागज है, इसको साइड में करते हैं। और ये बोया का स्टिकर, और ये फ्रेंड्स वारंटी कार्ड है, इसको भी साइड में करते हैं। और फ्रेंड्स, ये रहा माइक, आप देख सकते हैं। मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये बोया, इसको भी साइड में करते हैं। और फ्रेंड्स, ये कैमरा कनेक्टर है, और ये रहा इसका माइक का है, इसको लगा देते हैं हम। और फ्रेंड्स, ये क्लिप है, इसको भी लगा देते हैं हम। बहुत टाइट है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये माइक रेडी हो गया। अब इसका आवाज़ हम आपको सुनाते हैं। और इसका प्राइस फ्रेंड्स बता देते हैं। प्राइस ये मेरे को पड़ा 712 रुपये का पड़ा। तो गाइस, चलिए इसका वॉइस चेक करते हैं कैसा आ रहा है इसमें वॉइस। और गाइस, आप देख सकते हैं इसका वॉइस कैसा आ रहा है। और गाइस, जिसने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और जिसने भी इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया, जाइए फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और फ्रेंड्स, माइक का वॉइस कैसा लगा आप लोग वीडियो में कमेंट कीजिएगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।